बदलते मौसम में इन्फेक्शन के कारण सर्दी खांसी की समस्या हो जाती है। कई बार लोगों को इतनी परेशानी हो जाती है कि आप भी इससे छुटकारा पाना चाहते हैं, लेकिन दवाएं गोलियां आपका फायदा नहीं कर सकती। गले में कफ या सूखी खांसी होने पर जल्दी आराम भी नहीं मिल पाता। इस समस्या को हम गहराई से समझते हैं और आपके लिए एक बेहतर इलाज लेके आते हैं, क्योंकि अगर इसका सही इलाज नहीं किया गया तो खांसी होने पर फेफड़ों में भी दर्द होने लगता है। तो चलिए जल्दी से जानते हैं सूखी खांसी और कफ से छुटकारा पाने का घरेलू उपाय क्या है। आपको बता दूं, सूखी खांसी की समस्या से छुटकारा पाने के लिए सूखे आंवले और मुलेठी के पाउडर को खाली पेट गुनगुने पानी के साथ लेना होता है। आधा चम्मच शहद में दालचीनी पाउडर मिलाकर पीने से खांसी की समस्या ठीक हो जाती है। सूखी खांसी और कफ की समस्या से छुटकारा पाने के लिए गर्म पानी में काली मिर्च के 2 दाने डालकर गरारे करें। ऐसा करने से आपको आराम मिलेगा। आधा चम्मच प्याज के रस में 1 छोटा चम्मच शहद डालकर दिन में 2 बार सेवन करें। ऐसा करने से सूखी खांसी में आपको राहत मिलेगी। क्यूरेन हेल्थ डेस्क की रिपोर्ट।